हेलो एवरीवन। आज हम लोग करेंगे द स्मेल ऑफ लेसन नंबर 2, द स्मेल ऑफ ब्रेड एंड द साउंड ऑफ मनी। कि पाव रोटी की खुशबू और मनी मनी यानी कि पैसे, सिक्कों की आवाज़। हैव यू एवर बीन टू अ शॉप सेलिंग बेकरी आइटम्स? कि क्या आप कभी ऐसे दुकान पे गए हैं जहाँ पे बेकरी आइटम्स यानी कि केक, ब्रेड, बिस्किट्स वहाँ बिक्री हो रहे हो? ऐसे शॉप पे कभी आप गए हो? हैव यू स्मेल्ड द डेलिशियस प्रोडक्ट्स देयर? कि आपने क्या कभी डेलिशियस प्रोडक्ट्स वहाँ के यानी कि बहुत ज़्यादा ही टेस्टी जो उनकी चीज़ें बनाते हैं वो, क्या उन्हें कभी आपने स्मेल किया है, खुशबू ली है उनकी? हाउ डिड यू फील? अगर ली है तो कैसा लगा आपको? नेचुरली बच्चों, बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं ये बेकरी आइटम्स और इनकी स्मेल भी बहुत अच्छी होती है और हमें तो बहुत अच्छा लगता है ना? There was once a stingy baker, but he baked delicious bread. कि वहाँ एक समय पे there was once a stingy baker, एक तो निहायती कंजूस बेकर था जो मतलब ब्रेड बिस्किट ये सब बेक करता है, बनाता है। बट ही बेक डेलिशियस ब्रेड, लेकिन वो बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट ब्रेड बनाया करता था। There was a poor man. एक गरीब आदमी था। He wished to enjoy sweet smelling bread. और उसे मन करता था कि बहुत ही ज़्यादा मीठी मीठी खुशबू वाली ब्रेड को इंजॉय करे यानी कि खाए। बट ही डिड नॉट हैव एनी मनी, पर उसके पास पैसे नहीं थे खरीदने के लिए। सो ही वुड स्टैंड आउटसाइड द बेकरी एवरी डे। इसलिए वह हर दिन बेकरी के बाहर खड़ा हो जाता था, स्टैंड आउटसाइड, इंजॉइंग द नाइस स्मेल ऑफ द बेकिंग ब्रेड। और बेकिंग ब्रेड यानी कि जो ब्रेड बन रहा होता था उसका बहुत ही अच्छी खुशबू को वो मज़े लेता था, उस अच्छी खुशबू का। द बेकर वॉज वेरी एंग्री विथ द पुअर मैन। वो जो बेकर था वो उस गरीब आदमी से बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया। He felt that anyone who smelled his delicious product should pay for the smell. और वो जो बेकर था उसे लगने लग गया था कि कोई भी इंसान, एनीवन, उसकी जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट चीज़ों को अगर कोई स्मेल करता है तो उसको स्मेल करने का भी पैसा देना पड़ेगा। सो ही टुक द पुअर मैन टू कोर्ट। इसीलिए उस गरीब आदमी के ऊपर उसने केस कर दिया, उसे कोर्ट ले गया। द जज हर्ड द बेकर्स कंप्लेंट पेशेंटली। और जज ने वो बेकर के कंप्लेंट को बड़े पेशेंटली आराम से सुना। देन ही आस्क्ड द पोर मैन, डू यू हैव एनी मनी? फिर उसने उस गरीब इंसान से पूछा कि क्या तुम्हारे पास कुछ पैसे हैं? द पुअर मैन सर्च्ड हिज पॉकेट्स एंड प्रोड्यूस्ड टू स्मॉल कॉइन्स। और वो जो गरीब आदमी था उसने अपनी पॉकेट को टटोला, सर्च किया और दो वो छोटे छोटे सिक्के निकाले। प्रोड्यूस मतलब निकाले। दिस इज ऑल द मनी आई हैव, ही सेड टू द जज। और उस गरीब आदमी ने जज को क्या कहा कि यही सारा पैसा है जो कि मेरे पास है। द जज टुक द मनी फ्रॉम द पुअर मैन। वो जज ने गरीब आदमी से उसका पैसा लिया। द बेकर वॉज डिलाइटेड। और बेकर बहुत ज़्यादा डिलाइटेड हो गया, खुश हो गया। ही स्माइल्ड and eagerly held out his hand to take the money from the judge. वो स्माइल किया बेकर ने और बड़े ही उत्सुकता से इंतज़ार करने लगा और अपने हाथ को आगे बढ़ाया ताकि वो जज से वो पैसा वो ले सके। बट द जज डिड नॉट गिव मनी टू द बेकर। लेकिन जज ने तो बेकर को मनी नहीं दिया, पैसा नहीं दिया। ही ओनली जिंगल्ड द कॉइन टुगेदर। उसने क्या किया, दोनों सिक्कों को मतलब खड़का किया, दोनों सिक्कों की आवाज निकाली। ही देन रिटर्न देम टू द पुअर मैन। और वो पैसा उसने वापस जज ने गरीब आदमी को दे दिया, सेइंग पनिशमेंट शुड फिट द क्राइम। कि पनिशमेंट जो होता है क्राइम के बिल्कुल बराबर फिट होना चाहिए।
द प्राइस फॉर द स्मेल ऑफ द ब्रेड शुड बी द साउंड ऑफ द मनी। कि वो जो ब्रेड का जो खुशबू था उसकी कीमत पैसे के साउंड यानी आवाज के बराबर होनी चाहिए। इसका मतलब ना तो बेकर ने सॉरी ना तो उस पुअर आदमी ने गरीब आदमी ने जब कुछ खाया ही नहीं, खाली उसकी चीज़ों को स्मेल किया, तो स्मेल के बदले में उसे पैसा देने की ज़रूरत नहीं, उस पैसे की आवाज़ ही काफ़ी है। तो बच्चों ये था आपका लेसन नंबर 2। आई होप आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच एवरीवन। बाय बाय।